जय हिंद फ्रेंड्स आपण माने समस्ते जानती जनरल इलेक्ट्रिक F-404 इंजिन रो विलंब जोगु तेजस MK1A विमान रो प्रोडक्शन बंद रही किंतु वर्तमान लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस विमान को नहीं बहुत बड़ खबर सामना को आसी तेजस MK1A विमान रे लागिबाकु थिबा इंजिन खूब शीघ्र भारत को मिलिबाकु जाउछि। IDRW रो रिपोर्ट मुताबिक अमेरिका रो इंजिन निर्माता कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक HAL को 69 टी इंजिन मध्यरु प्रथम इंजिन चलित मासरे डेलीवर करिवो। भारतर प्रथम स्वदेशी लड़े विमान तेजस MK1A पई अमेरिका 69 F-404 इंजिन रो डील 2021 रे साइन करा जायतिला। एही इंजिन रो डेलीवरी रे विलंब जोगु तेजस विमान रो प्रोडक्शन उपरे गभीर प्रभाव पड़िथिला। एही इंजिन रो डेलीवरी रे स्पीड देखा गले भारतीय वायुसेना रो फ्लीट रे वृद्धि देखा जाई पारे किंतु वर्तमान जेउ खबर सामना को आसीछि ताहा किछि मात्रा रे अस्वस्थी करिवो। किछि रिपोर्ट मुताबिक F-404 रो प्रथम इंजिन वर्तमान टेस्ट बेड रे रहिछि अर्थात इंजिन रो रिग्रेस ट्रायल जारी रहिछि। एही इंजिन को संभवतः चलित मासर शेष सुधा HAL को डेलीवर करा जिवो। यह छड़ा जनरल इलेक्ट्रिक चलित वर्ष रे 12 टी इंजिन HAL को डेलीवर करिवो एवं आगामी वर्ष 2026 रु प्रति वर्ष 20 टी इंजिन HAL को मिलिवो। आपण माने समस्ते जानिथिबे रिसेंटली HAL उपरे भारतीय वायुसेना प्रमुख AP सिंह सार कड़ा प्रतिक्रिया दैथिले। तेजस विमान रो विलंब को नै से प्रश्न करी कहिथिले HAL उपरे भरोसा नाही। वास्तव रे भारतीय वायुसेना LCA तेजस MK1A लड़े विमान रो आपूर्ति रे चिंतित रहिछि। जदि एथिरे आउ अधिक विलंब हेबो तेबे देशर वायु सीमा सुरक्षा करिबारे गंभीर प्रभाव पड़ी पारे। फेब्रुआरी 2021 रे भारतीय वायुसेना HAL सहित 83 टी तेजस MK1A विमान को 48,000 कोटी रे डील साइन करिथिला। एही चुक्ति अंतर्गत 2024 मार्च मास सुधा प्रथम तेजस MK1A विमान वायुसेना को डेलीवर करिबा कथा। तथापि एही समय सीमा अनेक कारण जोगु विलंब होइथिला। एथिरे जनरल इलेक्ट्रिक रो इंजिन सप्लाई रे विलंब एवं जरूरी सर्टिफिकेशन रो विलंब शामिल रहिछि। तेजस विमान रो डेलीवरी विलंब सही समय रे हेउछि जेउ समय रे वायुसेना केवल 31 टी स्क्वाड्रन को ऑपरेट करूछि जहा कि आवश्यक 42 टी स्क्वाड्रन थारु बहुत कम अटे। MiG-21, MiG-27 एवं जागुआर भली पुराना लड़े विमान को फेज वाइज सेनारू रिटायर करिबा जोगु भारतीय वायुसेना को निजर ऑपरेशनल क्षमता को बलवत्तर रखिबा पई नुआ विमान रो तुरंत आवश्यक रहिछि। तेजस MK1A विमान रो उत्पादन रे विलंब वायुसेना रो आवश्यकता एवं उपलब्धता को प्रभावित करूछि। तथापि HAL आश्वासन देई कहिछि इंजिन डेलीवरी डिले समस्या को समाधान करिबारे प्रयास जारी रहिछि। वर्तमान जेउ खबर आसीछि चलित मासर शेष सुधा प्रथम इंजिन डेलीवर हेबो ताहा एही प्रोजेक्ट को निहाती आगकू बढ़ेइबो। तथापि तेजस विमान को नहीं प्रथमरु ऑलरेडी विलंब होई सारिछि तेणु आगामी दिन भारी इंपोर्टेंट हेबो। तेबे तेजस विमान को नहीं आपणको कोन मतामत रहिछि कमेंट अवश्य करंतु एवं वीडियो जदि पसंद होइथिले वीडियो को लाइक शेयर करिबा सहित आम चैनल को सब्सक्राइब करिबा को भूलंतु नाही। जय हिंद, थैंक्स फॉर वाचिंग।